अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं बना रही हूँ चिकन कढ़ाई। सबसे पहले हमें चाहिए, हम तकरीबन 1 कप ऑयल ले लेंगे। साथ हम लोगों ने काट लिए 4 से 5 दरमियाने साइज़ के प्याज, ये हम इसमें ऐड कर लेंगे। देख सकते हैं हमारे ओनियन जो है वो ब्राउन होने लगे हैं। अभी हमने इनको मज़ीद ब्राउन करना है ताकि इनका अच्छा सा कलर आ जाए। अब आप देख सकते हैं कि हमारे प्याज कितने अच्छे कलर से ब्राउन हो गए हैं। अब हम इसमें अपनी चिकन ऐड करेंगे। हमने इसमें चिकन ऐड कर दिया है। हम लोग देख सकते हैं कि कलर थोड़ा सा चेंज हम लोगों ने इसका करना है। अब हम इसमें ये सारे मसाले ऐड करेंगे, जिसमें सॉल्ट है, हल्दी है, कलर मिर्च है, ज़ीरा है, सूखा धनिया और थोड़ी सी चिली फ्लेक्स है। ये सब हम इसमें ऐड कर देंगे। अब 2 से 3 मिनट के लिए हम इसके अच्छे पका लेंगे। यहाँ पर देख सकते हैं हमारी चिकन का कलर कितना ज़बरदस्त सा हो गया है। अब हम इसमें ये टमाटो ऐड करने वाले हैं बस। हमने इसमें 4 दरमियाने साइज़ के टमाटर ऐड कर दिए हैं। अब हमने थोड़ी सी इसकी स्लो फ्लेम पे इसको हम लोगों ने पकाना है थोड़ी देर के लिए। आप लोग देख सकते हैं हमारी कढ़ाई बिल्कुल रेडी हो गई है। किस कदर हमारी कढ़ाई का रंग अच्छा निकला है। अब हम इसमें ग्रीन चिलीज़ ऐड कर देंगे। आप लोग मेरी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफ़िज़।